हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। और आई होप कि आज का आपका दिन काफ़ी अच्छा है। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं मॉर्निंग में तो गुड मॉर्निंग, अगर आफ्टरनून में तो गुड आफ्टरनून, और अगर इवनिंग में तो गुड इवनिंग। और आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आया हूँ, जो गैजेट लेके आया हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है, आपके सामने ही पड़ा है। और ये है एक ब्लूटूथ अनेबल वायरलेस हेडफोन्स बाय सोनी। और ये काफ़ी अच्छे हेडफोन्स हैं, ब्लैक एंड गोल्डन कलर में है। और इसका मॉडल नंबर है S110 S110। और ये काफ़ी अच्छे, काफ़ी प्रीमियम हेडफोन्स हैं। और इसकी स्पेशलिटी अगर हम देखें तो सुपर वायरलेस साउंड क्वालिटी, स्टेडी एंड सुपर बाज। इसके बाज भी काफ़ी अच्छा है। और ये काफ़ी अच्छे ईयरफोन्स, ब्लूटूथ अनेबल ये वायरलेस ईयरफोन्स हैं। अगर हम इसकी फ़िज़िकल ओवरव्यू की बात करें तो लेफ़्ट साइड का जो ईयर पीस है वहाँ पर कुछ बटन्स दिए हुए हैं, वो कुछ इस प्रकार से हैं। पहला बटन है वो है वॉल्यूम डाउन का, और फॉरवर्ड का है। अगर आपको गाना चेंज करना है तो उसको चेंज कर सकते हैं। दूसरा जो बटन है वो मोड का है, इसमें ऑक्सिलरी मोड दिया हुआ है, FM मोड दिया हुआ है, और ब्लूटूथ मोड तो है ही। और उसके बाद जो मोड दिया हुआ है वो है कॉल रिसीवर, कॉल एंड का। अगर आप ये आपका ये फोन आपका ईयर पीस फ़ोन के साथ कनेक्टेड है, और अगर उस दौरान कॉल आ रहा है तो आप डायरेक्ट यहाँ से उसे अटेंड कर सकते हैं। और एक जो बटन है वो वॉल्यूम प्लस का और फॉरवर्ड का, रिवाइंड का है, सॉरी। और एक बटन है वो प्ले एंड पॉज का है। और अगर हम आगे बढ़ें तो यहाँ पे ऑक्सिलरी पोर्ट भी दिया हुआ है, यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट भी दिया हुआ है, और यहाँ पे एक LED भी दी हुई है जो ऑन होने पर ब्लू कलर में ब्लिंक करेगी। अगर हम उसके आगे देखें तो यहाँ पे एक ये माइक दिया हुआ है, यहाँ पे एक सिम कार्ड, सॉरी, मेमोरी कार्ड स्लॉट है, और ये पावर ऑन ऑफ बटन है। और अगर हम राइट साइड की ईयर पीस की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ एक सोनी का ब्रांडिंग है, और बस इतना ही, और कुछ भी यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। और ओवरऑल इसकी अगर क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी है। इसके जो कुशन्स हैं, ईयर कुशन्स, वो भी काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के हैं। और आइए हम इसे ऑन करते हैं। इसे ऑन करने पर यहाँ पर जो है ब्लू कलर की LED चालू हो जाएगी। और यस, इसके जो मेमोरी कार्ड स्लॉट है, इसमें आप WMA एंड MP3 दोनों फॉर्मेट के गाने बजा सकते हैं। और अगर आप इसको कंटिन्यूस सुनेंगे तो एक दिन और उससे ज़्यादा, थोड़ा ज़्यादा आप इसको यूज़ कर पाएंगे, इतनी इसकी बैटरी है। और आइए हम इसको शुरू करते हैं, ऑन करते हैं। इसको मैं आप मोबाइल के साथ कनेक्ट करके भी आपको दिखाने वाला हूँ, और आपको ट्राई करूँगा कि आपको इसकी साउंड क्वालिटी आपकी वो सुनाई दे। और आइए हम इसे ऑन करते हैं। और इसको ऑन करने पर एक अजीब सी अच्छी सी आवाज़ आती है, वो भी आपको मैं सुनाऊंगा। ओके, और ये डिफ़ॉल्ट ब्लूटूथ मोड पे है। ये ब्लू कलर है। और ये ब्लू कलर की LED लाइट है जो चालू हो चुकी है। और ओके, और आइए हम इसे फ़ोन के साथ कनेक्ट करते हैं, और मैं आपकी इसको साउंड क्वालिटी सुनाने की ट्राई करूँगा। और ये है मेरा फ़ोन मोटो G5 प्लस, और इसका मैंने ब्लूटूथ ऑन किया, और ब्लूटूथ ऑन करते ही इसमें S10 आ चुका है और ये कनेक्ट हो चुका है। और आइए मैं आपको इसकी साउंड क्वालिटी सुनाने का ट्राई करता हूँ। और ये मैंने साउंड कर दिया फुल। ओके, और बस यही था इसका साउंड क्वालिटी। इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बढ़िया इसकी साउंड क्वालिटी है। अगर आप रिकॉर्डिंग स्टूडियो, और अगर आप रिकॉर्डिंग के साथ कनेक्टेड हैं
तो ये ईयरफोन आपके लिए बहुत बेस्ट रहेगा, क्योंकि इसकी फुल वॉल्यूम पे आपको बाहर का कुछ भी सुनाई नहीं देगा, अंदर का सिर्फ वही सुनाई देगा, और आप पूरी तरह से वो कितना रिकॉर्ड क्या हुआ है आप जज कर पाएंगे। और बस यही था ये प्रोडक्ट का क्विक रिव्यू। और ये ईयरफोन्स जब मेरे पास आए तब मुझे लगा कि इसकी एक वीडियो बनानी चाहिए और आपके साथ इसके स्पेसिफिकेशन शेयर करूं, मुझे ऐसा लगा। और आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को। और आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही अलग अलग टेक रिव्यूज़ मैं आपके लिए लाता रहूँगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस, थैंक यू सो मच।